मित्रों, 25 जुलाई समय 3 बजे हम अपनी अंतर्राष्ट्रीय काव्य गोष्ठी के दूसरे समूह पर आ पहुँचे हैं। तो दोस्तों, मेरा आपसे पुनः फिर निवेदन है कि आप संस्थान से चैनल जो है यूट्यूब चैनल, उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, खुद करें और अपने मित्रों से कराएं। मैं आगे बढ़ता हूं और कहता हूं कि दर्द को भी कवि अमृत बनाना जानता है, दर्द को भी कवि अमृत बनाना जानता है, सूल की चुभन को भी भुलाना जानता है, आंसू को ढाल कर बना लेता है वह मोती, आंसू को ढाल कर बना लेता है वह मोती, शत्रु को भी उंगली पर नचाना जानता है, शत्रु को भी उंगली पर नच। जी हाँ, ये कवि की जो मन से कवि होता है, जो सच्चा कवि होता है, उसकी यही परिभाषा होती है। सर्वप्रथम हमारे बीच में नीता दानी जी आ रही हैं, वरिष्ठ साहित्यकार। उनकी कई पुस्तकें आ चुकी हैं। सम्मोहन पाश जो उनकी पुस्तक थी, कहानी संग्रह था, वो 2009 में आया था। उसके बाद उनका रिश्तों के दंश उपन्यास आया, वो 2011 में आया था। उसके बाद उनकी यादों के गलियारे एक कहानी संग्रह आया 2016 में। उसके बाद में फिर उनका तुम संग उपन्यास 2019 में आया। आपको कई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मान प्राप्त हो चुके हैं। आप आज आकर कह रही हैं गिर आई घटा काली मतवाली। जी हाँ, उनके बाद आ रही हैं अलका अग्रवाल। अलका अग्रवाल भी एक युवा साहित्यकार हैं और सर्वप्रथम इनकी काव्य संग्रह आया था मैं और मेरी कविता। उसके बाद बोलते चित्र इनका काव्य संग्रह आया। इस संग्रह में उन्होंने चित्र देखा, उस पर कविता लिखी और फिर उसका संकलन आपने निकाला और अभी अभी उनकी एक पुस्तक और विमोचित हुई है। तो इस प्रकार अलका अग्रवाल हमारी युवा साहित्यकार जो हिंदी के प्रति समर्पित हैं, वो आज आपके सामने आके कह रही हैं सागर के पानी ने जाकर आसमान के कान भरे, सागर के पानी ने जाकर आसमान के कान भरे, बादल ने गुस्से में आकर फिर केवल मैदान भरे। जी हाँ, ये अलका अग्रवाल हैं। और उसके बाद हमारे बीच में आएंगे हरिमोहन कोठिया जी। जी हाँ, हरिमोहन कोठिया जी की कई पुस्तकें आ चुकी हैं। आप संस्कार भारती से जुड़े हुए हैं, या ये कहा जाए संस्कारों की चलती फिरती आप पाठशाला हैं। आपने जो मेरे पास वीडियो भेजा था जिस दिन, तो उन्होंने राग मेघ बहार को लेकर कहा था और कहा था कि तानसेन को जब पानी बरसात गिरानी होती थी, बरसात रुक जाती थी, तो वो इसी का आह्वान से वो पानी को बरसा दिया करते थे। तो हरिमोहन कोठिया जी ने भी इसी बात को लेकर, क्योंकि आषाढ़ सूखा जा रहा था, तो उन्होंने कहा कि देखिए मैं मेघ बहार भेज रहा हूँ आपको, राग मेघ बहार भेज रहा हूँ और देखिए पानी पड़ेगा। और पानी पड़ा, मेरे पास वीडियो आया और पानी पड़ा। जब मैं दूसरे दिन उनके निवास पर गया तो बोले कि देखो असुर जी, मैंने आपसे क्या कहा था। मैंने कहा आपने सच कहा था जी। तो उनके बाद में हमारे बीच में आएंगे कोंच से भास्कर सिंह माणिक। जी हाँ, भास्कर सिंह माणिक जो हैं हमारे पटल पर आज प्रथम बार आ रहे हैं। उनका मैं वंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आप एक सशक्त साहित्यकार हैं। आप कह रहे हैं रिम झिम बरस रही सावर की फुहार रे। जी हाँ, ये हैं भास्कर सिंह माणिक कोंच से। उसके बाद हमारे बीच में आएंगे निशिगंधा। जी हाँ, निशिगंधा एक जाना पहचाना नाम, जो दिल्ली से हैं और जिनके कहानी संग्रह अष्टपदी, रिश्तों की आँच, सौंधी मिट्टी, एकल मन, ये सब इनके कहानी संग्रह। उपन्यास इनके आए हैं एक लीक कागज़ की और प्रतिशिरस। बराबर लेखनी इनकी चलती रहती है। और आज आप लोगों के बीच में आके कह रही हैं उमड़ घुमड़ बदरा घिर आए। जी हाँ, उमड़ घुमड़ बदरा घिर आए। जी हाँ, वास्तव में बदरा घिर के आ रहे हैं और वह मस्ती में गा रहे हैं जी। और उनके बाद हमारे बीच में आएंगी शैल अग्रवाल जी। जी हाँ, डॉक्टर शैलबाला अग्रवाल जी। डॉक्टर शैलबाला अग्रवाल जी की जो है अब तक 23 पुस्तकें आ चुकी हैं, बराबर चलती रहती हैं और इनकी लेखनी कभी नहीं रुकती। आपने कई देशों की यात्राएं भी की हैं
आपको कई साहित्यिक सम्मान राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों से प्राप्त हुए हैं। आप वर्तमान में कई साहित्यिक और सामाजिक सेवाओं से जुड़ी हुई हैं। आपकी आगरा महानगर लेख का जो समिति है उसकी आप संस्थापक हैं। तो ऐसे ही डॉक्टर शैलबाला अग्रवाल जी जो आज आप सभी को धन्यवाद ज्ञापित भी करेंगी, तो वो कह रही हैं, नन्ही नन्ही बूंदियाँ ले आए गए और सावन, नन्ही नन्ही बूंदियाँ ले आए गए और सावन। जी हाँ, तो उनके बाद में हमारे बीच में आएंगी कमला सैनी। कमला सैनी भी आगरे की वरिष्ठ साहित्यकारों में हैं। आपकी भी कई पुस्तकें आ चुकी हैं। आपने नारी चेतना के स्वर, अंजलि भर सुमन, शब्दों के रुद्राक्ष, बसंत के आंसू और संवेदनाओं के धरातल, ये जो हैं इनके कुछ काव्य संग्रह और कहानी संग्रह हैं और इनकी भी लेखनी बराबर चल रही है। आप भी कई साहित्यिक और सामाजिक संस्थाओं से जुड़ी हुई हैं और आज आप लोगों के बीच में आके कह रही हैं, प्राण की बंसुरी में सजे थे सपन। जी हाँ, उनके बाद में अगले पायदान पे हमारे बीच में हैं बेंगलोर से डॉक्टर मंजू गुप्ता। जी हाँ, डॉक्टर मंजू गुप्ता जो हैं सास्वर में अपनी रचना का पाठ करती हैं और आज भी वही सास्वर में रचना का पाठ करेंगी। अभी अभी आप जो है कर्नाटक कवि संगम कर्नाटक इकाई की उपाध्यक्ष नियुक्त हुई हैं। आपकी अभी कुछ महापूर्व काव्य संग्रह आया था अंतर्मन के मोती। जी हाँ, आज आप आकर कह रही हैं सास्वर में सावन के ऊपर, रिमझिम सावन के ऊपर अपनी बात रख रही हैं। और उनके बाद हमारे बीच में आएंगे प्रेम सिंह राजावत। जी हाँ, प्रेम सिंह राजावत जो है इनकी भी एक पुस्तक प्रेम के दोहे आ चुकी है। एक पुस्तक अभी इनकी प्रेस में पड़ी हुई है और ये भी अनवरत क्या प्रतिपल रचते रहते हैं। इनकी केमिस्ट की दुकान है नर्सिंग होम के अंदर और वहाँ बैठे रहते हैं और इनकी कलम चलती रहती है, क्योंकि मैं जब भी इनके पास जाता हूँ तो सामने डायरी रखी है, मेरी सारी डायरियाँ रखी हैं, उनमें रचनाएं भरी हुई हैं। तो इस तरह से इनका मन जो है बराबर साहित्य से जुड़ा हुआ है। और आज ये कह रहे हैं बाल मन को लेकर बाल मन की कविता आपके सामने रख रहे हैं। रिमझिम बरसा पानी, सावन की बौछार सुहानी। जी हाँ, अब उनके बाद में हमारे बीच में आएंगे राम निवास तिवारी जो निवाड़ी मध्य प्रदेश से हमारे बीच में है और वो कह रहे हैं, रिमझिम जल बरसता मौसम सुहाना लगता है। रिमझिम जल बरसता मौसम सुहाना लगता है। जी हाँ, तो चलो चलते हैं और हम सुनते हैं नीता दानी जी को। नमस्कार, मैं नीता दानी संस्थान संगम पत्रिका से जुड़े वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर अशोक अश्रू जी का, डॉक्टर राजेंद्र मिलन जी का और श्रीमान सुशील सजित जी को प्रणाम करती हूँ और संस्था से जुड़े सभी साहित्यकारों का भी अभिनंदन करती हूँ। और माँ शारदे को प्रणाम कर मैं अपनी रचना प्रस्तुत करती हूँ। रचना है, शीर्षक है सावन। घिर आई घटा काली मतवाली, घिर आई घटा काली मतवारी, सनन सनन करती पवन के झोंके की छुअन ने सिरहाया तन को, सौंधी मिट्टी की भीनी खुशबू ने महकाया तन मन, सूखी नीरस गरम हवाओं में झूमता गाता जीवन राग सुनाता, लो आ गया सावन। वो मेघों का गर्जन तर्जन, दिन के उजाले का स्याह हो जाना, बूंदों का बरसना, झमाझम रक्स होने लगा छम छम, ऋतुओं के थपेड़े दुखों की सिसकियों को सहलाने, लो आ गया सावन। सहमे सहमे से खेतों पर
झमाझम बरसा पानी, सब्ज खेतियों पर निखार लाने लो आ गया सावन। अनावृष्टि की कठिनाई में, रेतीली हर गर्दिश में, आशा अभिलाषा के फूल खिलाने लो आ गया सावन। वाचाल हो उठी प्रकृति, लरसती पेड़ों की पत्तियाँ, डालियों में खिले फूल नहा उठे। सरसराती पवन कानों में कुछ बुदबुदा गई, पेड़ों की डालियों पे झूले पड़ गए। वो पींगों का बढ़ना, बरखा के गीतों का गुनगुनाना, बारिश के पानी में छप छप उछलना, वो कागज़ की नाव बना पानी में बहाना, बारिश की बूंदों को अंजुली में सहेज अटखेलियाँ करना, बहुत ही भाता है सावन में सखी, बहुत ही भाता है। चपल फुहारों की बज उठी मृदंग, चपल फुहारों की बज उठी मृदंग, गोरे तन नाचने लगे काले घन के संग। बादलों को चीर कर बिजलियाँ तड़तड़ा के चलीं, तोड़कर हर सन्नाटा बौछारे दंदना के चलीं। छलकती नहरें भरे ताल तलैया, छलकती नहरें भरे ताल तलैया, नदियों में आने लगी बाढ़ रे। कहीं पर हर तरफ बरस रहा सावन गगन को चीर, कहीं पर बरस रहा सावन गगन को चीर, तो कहीं अंजुली में भर रहा ज़रा ज़रा सा नीर। कहीं बारिश, कहीं बाढ़, कहीं पड़े ओले, कहीं पहाड़ों से पत्थर गिरे टूट कर, कहीं फट पड़ा बादल, मचा हाहाकार। शिवजी ने भी बजाया डमरू, निकल पड़ी कांवड़ियों की बारात। व्रत उपवास पूजा अर्चना का आया सखी पावन श्रावण मास। धन्यवाद। सादर नमस्कार, मैं आगरा से अलका अग्रवाल संस्थान संगम मासिक पत्रिका के तत्वावधान में आयोजित पावस काव्य गोष्ठी के उपलक्ष्य पर प्रस्तुत करने जा रही हूँ अपना एक गीत सागर के पानी ने। उससे पहले मैं प्रस्तुत करना चाहती हूँ अपना एक दोहा। सागर तेरी प्यास पर करते मेघ विचार, नदियाँ में जल लाएगी बरखा की बौछार, नदियाँ में जल लाएगी बरखा की बौछार। और जैसा हमें पता है कि नदी का जल सागर में जाता है, लेकिन सागर में एक चाल चलता है और नदी का सागर और नदी का जल सागर तक जाता है। देखिए किस तरह प्रस्तुत है एक गीत शातिर सागर। सागर के पानी ने जाकर, सागर के पानी ने जाकर आसमान के कान भरे, कान भरे। बादल ने गुस्से में आकर फिर केवल मैदान भरे, फिर केवल मैदान भरे। ताल तलैया नदियाँ सारी बिन पानी सब सूने थे, सूने थे। उन सब को भी तो बादल के भीगे तन मन छूने थे, भीगे तन मन छूने थे। जा पहुँचे सागर से लड़ने युद्ध खूब घमसान करे, घमसान करे। सागर के पानी ने जाकर आसमान के कान भरे, आसमान के कान भरे। शातिर सागर मुस्काया, उसने फिर एक चाल चली, चाल चली। उसके आगे ताल तलैया नदिया की नादाल गली, नदिया की नादाल गली। बोला तुझ में ही मिल जाऊं, बोला मुझ में ही मिल जाओ, कह कर ये एहसान
जाकर आसमान के कान भरे, आसमान के कान भरे। बादल ने गुस्से में आकर फिर केवल मैदान भरे, मैदान भरे। सागर के पानी ने जाकर आसमान के कान भरे। धन्यवाद। मित्रों, आज की काव्य गोष्ठी का विषय है रिमझिम सावन। आषाढ़ मास बीत गया, केवल आगरे में आधा घंटे एक दिन पानी बरस कर रह गया। सावन का प्रारंभ है, लेकिन बादल कहीं दिख नहीं रहे हैं। मुझे लगता है कि आज कुछ ऐसा गाया जाए कि रिमझिम सावन बरस जाए। तो लीजिए, मैं राग मेघ मल्हार पर आधारित तानसेन राग मेघ मल्हार से बादलों को बुलाते थे, तो मैं आपको राग मेघ मल्हार पर आधारित एक बरखा गीत सुना रहा हूँ। सुनिए। बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के रिमझिम, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के। शांत शीत फुहार लेकर, अमीय जल रस धार लेकर, शांत शीत फुहार लेकर, अमीय जल रस धार लेकर, गगन मंडल के अलंकृत सतरंगे श्रृंगार लेकर, गगन मंडल के अलंकृत सतरंगे श्रृंगार लेकर, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के रिमझिम, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के। राष्ट्र की गरिमा संजो कर, राष्ट्र की गरिमा संजो कर, क्लांत मन के कलुष धोकर, राष्ट्र की गरिमा संजो कर, क्लांत मन के कलुष धोकर, सुघड़ संस्कृति की सरसता के धरा पर बीज बोकर, सुघड़ संस्कृति के सरसता के धरा में बीज बोकर, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के बदरवा, बरस बावन के बदरवा, बरस सावन के। घुमड़ कर बरस सावन के बदरवा, बरस सावन के। उमड़ कर बरस सावन के बदरवा, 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 बरस सावन के
बदरवा बरस सावन के। धन्यवाद। माँ शारदे को नमन करता हूँ। मैं भास्कर सिंह मालिक कौल जनपद जालौन उत्तर प्रदेश से आपके बीच हूँ। सावन के शुभ अवसर पर एक गीत आपके सामने रखता हूँ। गीत का शीर्षक है सावन की फुहार। इससे पूर्व मैं मंच के सभी पदाधिकारियों एवं सदस्यों का अभिनंदन वंदन करता हूँ। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। पिया मिलन की आस लगाए प्रिय करे श्रृंगार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। पिया मिलन की आस लगाए प्रिय करे श्रृंगार रे। हर साए ताल तलैया नदियाँ भरे उछाल। हर साए ताल तलैया नदियाँ भरे उछाल। और मेघा के संग मोर पपिया गाएं गीत मल्हार रे। हर साए ताल तलैया नदियाँ भरे उछाल। मेघा के संग मोर पपिया गाएं गीत मल्हार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। लता वृक्ष से लिपट लिपट करती है मनोहार। लता वृक्ष से लिपट लिपट करती है मनोहार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। मगन हुए हैं वन उपवन पावन वर्षा के संग। मगन हुए हैं वन उपवन पावन वर्षा के संग। पेड़ झूमते मस्ती में जैसे पीकर आए भंग। पेड़ झूमते मस्ती में जैसे पीकर आए भंग। मौन आमंत्रण लिए मिलन के आई रे बरसात। मौन आमंत्रण लिए मिलन के आई रे बरसात। भरे हथेली अंक सगुन के नैन लगे दमंग। भरे हथेली अंक सगुन के नैन लगे दमंग। और मन के खनका गई निराली छटा तार रे। मन के खनका गई निराली छटा तार रे। रिमझिम बरस रही सावन की फुहार रे। मन को लुभाने लगे हैं सुंदर मनु। मन को लुभाने लगे हैं सुंदर मनोहर सरोवर। मन को लुभाने लगे हैं सुंदर मनोहर सरोवर। धरा लुभाता है इंद्रधनुषी रंगों से अंबर। धरा लुभाता है इंद्रधनुषी रंगों से अंबर। कली फूल मुस्काएं गीत दोहराए। कली गीत मुस्काएं कणकण गीत दोहराए। और तृप्त पशु पंछी हुए धन्य कृषक अंजलि भर। तृप्त पशु पंछी हुए धन्य कृषक अंजलि भर। हर तरफ बहने लगी है प्रेम की रसधार रे। हर तरफ बहने लगी है प्रेम की रसधार रे। रिमझिम बरस रही है सावन की फुहार रे। जय हिंद, वंदे मातरम। मैं दिल्ली से निशिगंधा। माँ शारदे को नमन, आदरणीय मंच को नमन। संस्थान संगम मासिक पत्रिका की ऑनलाइन काव्य गोष्ठी में विषय है रिमझिम सावन। विषय पर प्रस्तुत है मेरी एक रचना जो एक अनुभव है। घर से कुछ ही दूर गए थे कि घने बादल घेर आए। लगा मेघ बरसेगा, पर कुछ ही क्षणों में बादल जाने कहाँ उड़ गए और एक बदली प्रेम भरी जाने कहाँ से आ बरबस ही बरस गई। कविता का शीर्षक है सावन में उन्मत्त बादल और प्रेम भरी एक बदली। उमड़ घुमड़ बदरा घिर आए कृष्ण श्याम से कारे। जलधि की अपार जलराशि से जाने कितना जल भर लाए।
प्यासी धरती प्यास बुझे तब, झूम के बरसे जब बदरा सारे। चलने लगी हवाएं, उन्मत्त बादल उन्मेषोन्माद भरे, जाने किस मद में मतवाले हुए अधीर और बरस न पाए। तपती धरती प्यासी की प्यासी, पर बदली प्रेम भरी एक थी अलग थलग। प्रेम बसा हृदय इतना, बरबस ही वह बरस गई। छल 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 छलक गई, छलकाई प्रेम सुधा इतनी, छलके ज्यों गगरी मद की। बरस बरस वह हर्ष रही, बदली थी वह प्रेम भरी। बरबस यूं ही बरस बरस धरती का आंचल परस गई। उमड़ घुमड़ बदरा घिर आए, कृष्ण श्याम से कारे। जलधि की अपार जलराशि से, जाने कितना जल भर लाए। घुमड़ते श्यामल मेघ बरसता सावन, संग रिमझिम बूंदों की अप्रतिम धुन, कैसे मन को हर्षित पुलकित व स्पंदित कर देती है। जीवन बरबस ही अनेक रंगों व एहसासों से आनंदित हो झूमने लगता है। रंग सावन के रंग, कहीं धानी हरे तो कहीं इंद्रधनुषी, मन को मोहते, मन में उत्साह उमंग व प्रकृति का प्रेम जगाते। धानी चुनर, धानी व हरे रंग के परिधान, हरी चूड़ियाँ, मेहंदी सभी प्रतीक हैं सावन के। प्रस्तुत है सद्य रचित एक छोटी सी रचना। धानी हरे नव पल्लवों से पल्लवित हो रही धरा, सुनकर मेघ गर्जना, नाचे मयूर संग मन मयूर आह्लादित हो रहा। देख देख बदली का प्रेम, मन आप्लावित हो रहा। रंग बदलते नभ की सुंदरता से, मन होता आनंदित हर्षित। यही तो है सावन रिमझिम, नन्ही बूंदियाँ बरसाता। सौंधी मिट्टी की खुशबू से वन उपवन महकाता। नमस्कार, मैं डॉक्टर शैलवाला अग्रवाल आगरा से संस्थान संगम की इस मासिक बैठक में आज के विषय अनुसार एक कविता प्रस्तुत कर रही हूँ। सावन आ गया है और सभी का यह हुलसरया है और यही मेरी कविता का शीर्षक है, हियरा में हुलस जगाएगा ये सावन। नन्ही नन्ही बूंदियाँ ले आए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। बागन में दूब हरी हरी हुई धरती, बागन में दूब हरी हरी हुई धरती। फूलन की क्यारी में झूम रही मस्ती, फूलन की क्यारी में झूम रही मस्ती। बहारों की ऋतु भरमाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। आसमां में घंधे को शाम भई घूमे, आसमां में घंधे को शाम भई घूमे। पल पल दामनिया कपोलन को चूमे, पल पल दामनिया कपोलन को चूमे। तो गर्जन की तर्जन गर पाए गयो सावन,
हियरा में हुलस जगाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। अमवा तरे फिर से झूले पड़ गए, अमवा तरे फिर से झूले पड़ गए। सावनी गीतों के बोल झर झर गए, सावनी गीतों के बोल झर झर गए। नीम की निबोरी, नीम की निबोरी पकाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। बाबुल बुलौए की चिट्ठिया पठाए गई, बाबुल बुलौए की चिट्ठिया पठाए गई। मैया नौरतनी मुंदरिया गढ़ाए लई, मैया नौरतनी मुंदरिया गढ़ाए लई। भैया की चुंदरी, भैया की चुंदरी रिझाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। तीज और राखी त्योहार चले आए, तीज और राखी त्योहार चले आए। बचपन की सुधियों ने नैन छलकाए, बचपन की सुधियों ने नैन छलकाए। सखियों की यादें, सखियों की यादें रुवाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। नन्ही नन्ही बूंदियाँ ले आए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन, हियरा में हुलस जगाए गयो सावन। संस्थान संगम मासिक पत्रिका के सभी संपादक मंडल को मेरा प्रणाम और सभी मित्रों को मेरी शुभकामनाएं। मैं कमला सैनी आगरा से, विषय दिया गया रिमझिम सावन। प्रस्तुत है कविता मैं तुम्हें नमन। प्राण की पाखुरी में सजे थे सपन, प्राण की पाखुरी में सजे थे समन, नेह लेकर आए तुम मैं तुम्हें नमन। प्यासी धरती मांग रही थी अंबर से जलकण, प्यासी धरती मांग रही थी अंबर से जलकण, जल्दी से रसधार बहाओ भीगे तन और मन। रिमझिम मेघा बरसे धरती की मिटी तपन, सपनों की बगिया महकी आशाओं के खिले सुमन। चारों ओर छाई हरियाली, चारों ओर छाई हरियाली, सावन की लगी लगन, पेड़ पौधे लतकाए निकरी, निखर गया रूप और रंग। सत्यम शिवम सुंदरम के दर्शन हुए, सत्यम शिवम सुंदरम के दर्शन हुए, प्रसन्न हो रहा धरती का कण कण, अंबर ने धरती की मांग सजाई, जाग उठा धरती का यौवन। सपनों की बगिया महकी आशाओं के खिले सुमन, रिमझिम मेघा बरसे धरती की मिटी तूफान। मंद मंद बहती पुरवाई, मंद मंद बहती पुरवाई, अंग अंग चहके तरनाई। मंद मंद बहती पुरवाई, अंग अंग चहके तरनाई, मन के आंगन मोर नाचता, मन के आंगन मोर नाचता, प्यार की बज उठी शहनाई। नव उल्लास जगा अंतर में, नव उल्लास जगा अंतर में, फूलों के तन मन रंगे ने नई बहार दिखाई। हरा रंग हरी चूड़ियाँ, हरा रंग हरी चूड़ियाँ, सावन की करे अगुवाई, सपनों की बगिया महकी आशाओं के खिले सुमन। रिमझिम मेघा बरसे धरती की मिटी तपन। दादुर मोर पपीहा नाचे, दादुर मोर पपीहा नाचे, सट्टा नदियाँ जल मन में हर्षावे, सूखी नदियाँ मन में हर्षावे,
ताल तलैया पोखर भर गए, जीव जंतु नहाने को भागे। जड़ चेतन का भीगा तन मन, जड़ चेतन का भीगा तन मन, पाकर अमृत कलश, पानी की महिमा को देखो, शीतल सा से मिटी तपन। सपनों की बगिया महंगी, आशाओं के खिले सुमन है। रिमझिम मेघा बरसे, धरती की मिटी तपन है। सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन। सावन आया राम दीन खुश होकर भागा, सावन आया राम दीन खुश होकर भागा। खेतों में फसलें लहलाई, मन को भाई, सारे कर्ज चुका दूंगा। बिटिया अगर अब के सावन में आई, हरी धोतियाँ चूड़ियाँ सब कुछ घर में लाके रख दूंगा। अच्छी बारिश अच्छी फसल, धन धान से घर भरेगा। मैं कच्चा मकान भी पक्का कर लूंगा। सब सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन। रिमझिम मेघा बरसे, धरती की मिट्टी तपन। रिमझिम मेघा बरसे, धरती की मिट्टी तपन। सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन। अनावृष्टि अतिवृष्टि सूखा भूकंप सब पृथ्वी को सहना पड़ता है। अनावृष्टि अतिवृष्टि सूखा भूकंप सब पृथ्वी को सहना पड़ता है। तब त्याग भावना से जुड़ाई हमारी भूलों को भी माफ करना पड़ता है। हम पेड़ धरती माँ के बेटे हैं, हम पेड़ धरती माँ के बेटे हैं। माँ का आंचल वर्षा से भरते हैं। फल फूल सब तुम भोगो, फल फूल सब तुम भोगो। हमको कटवाकर माँ के आंचल को क्यों दुखी करते हो। पक्षियों को चहकने दो, पक्षियों को चहकने दो, आपस में बातें करने दो। बागों में सावन बरसने दो, पेड़ पौधे पक्षियों को भी साथ रहने दो। पतझड़ न किसी जीवन में आए, पतझड़ न किसी के जीवन में आए। जीवन को मधुघट से भरने दो। मधुवन खुशबू मधुरति प्यार, जीव जंतु यही पुकार रहे। तपन मिटे प्यार मिले, नव जीवन मिले, नई बहार मिले। सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन। रिमझिम मेघा बरसे, धरती की मिट्टी तपन है। रिमझिम मेघा बरसे, धरती की मिट्टी तपन है। सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन है। सपनों की बगिया महकी, आशाओं के खिले सुमन है। धन्यवाद। आप सभी को बेंगलोर से डॉक्टर मंजू गुप्ता का नमस्कार। संस्थान संगम द्वारा आयोजित काव्य गोष्ठी में विषय रिमझिम सावन पर मेरे मनोभाव एक गीत के रूप में आपके सामने हैं, सुनिएगा। सखी रिमझिम सावन बरसे, हो सखी रिमझिम सावन बरसे। मन मन मोहना को तरसे, मन मन मोहना को तरसे। सखी रिमझिम सावन बरसे, सखी रिमझिम सावन बरसे। घिर आई घटा कारी कारी, घन घनन घनन अंधियारी। धरती अंबर मिल सर से, धरती अंबर मिल सर से। सखी रिमझिम सावन बरसे, हो सखी रिमझिम सावन बरसे। कुह के कोयलिया कारी, पपीहा की बोली प्यारी। मन मोर मगन बन हर से, सखी
रिम झिम सावन बरसे। जब से घनश्याम सिधारे मोरे सूखे सावन सारे। अखियों से मेघा बरसे सखी रिम झिम सावन बरसे। हो सखी रिम झिम सावन बरसे। धरती का मन हर्षाया, धरती का मन हर्षाया। लो रिम झिम सावन आया। हो सखी रिम झिम सावन आया। निकली सखियाँ सब घर से सखी रिम झिम सावन बरसे। घन बीच बिजुरियाँ चमके बूंदियाँ मोतियन सी दमके। घन बीच बिजुरियाँ चमके बूंदियाँ मोतियन सी दमके। थाड़ी भीगन के डर से, थाड़ी भीगन के डर से सखी रिम झिम सावन बरसे। हो सखी रिम झिम सावन बरसे। मन मन मोहना को तरसे, मन मन मोहना को तरसे सखी रिम झिम सावन बरसे। हो सखी रिम झिम सावन बरसे। हो सखी रिम झिम सावन बरसे। सावन की सभी को हार्दिक बधाई। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। प्रिय मित्रों, मैं प्रेम सिंह प्रेम आगरा से आज एक बाल गीत लेकर के आया हूँ जो कि रिमझिम सावन की थीम पर है। सशक्त पटल पर उपस्थित सभी विद्वजनों को मेरा सादर नमस्कार। तो लीजिए सुनिए, जो मौसम चल रहा है उसी पर है। तो एक बाल आकांक्षा है, देखिए। रिमझिम बरसा पानी, रिमझिम बरसा पानी, सावन की बौछार सुहानी, सावन की बौछार सुहानी। भरे गांव के ताल तलैया, भरे गांव के ताल तलैया, भींगे झींगुर चींटी भैया, भींगे झींगुर चींटी भैया। कागज की हम नाव बनाएं, बच्चे सोच रहे हैं, कागज की हम नाव बनाएं, चलो बिठाकर पार कराएं। चींटी और झींगुर सभी पानी से बाहर निकला, चलो बिठाकर पार कराएं। राम श्याम से बोली रानी, राम श्याम से बोली रानी, और रिमझिम बरसा पानी। टप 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 के छान मड़ैया, टप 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 के छान मड़ैया, भींगे घर के खाट बिछैया, भींगे घर के खाट बिछैया। थर थर काँप रही है गैया, थर थर काँप रही है गैया, चींची करती है गौरैया, गौरैया का घोंसला भी भींगे। टूटी बैठक आज पुरानी, टूटी बैठक आज पुरानी, रिमझिम बरसा पानी। भर भर कर चलते पर नाले, जो नाले होते हैं, पर नाले होते हैं, छत पर लगे होते हैं। उफन उफन चलते पर नाले, और फिर से आए बादल काले,
फिर से आए बादल काले, फिर से आए बादल काले। टर टर दादुर टर्रावे, टर टर दादुर टर्रावे। बादल गरजे हमें डरावे, बादल गरजे हमें डरावे। रात लगे काली वीरानी, रात लगे काली वीरानी। रिम झिम बरसा पानी। भींगा चूल्हा लकड़ी सारी, भींगा चूल्हा लकड़ी सारी। भोज बनाने की लाचारी, भोज पकाने की लाचारी। खाना कैसे बने, लकड़ी ही सूख गई। टापू बना गांव घर अपना, टापू बना गांव घर अपना। रोए भूखे श्यामू सपना। कच्चे घर की यही कहानी और रिम झिम बरसा। लास्ट बंद है, अंतिम बंद है। पढ़ के मैं, देखिए बच्चे की क्या भावना है, इच्छा है कि पढ़ के मैं अफसर बन जाऊं और भ्रष्ट तंत्र को जेल कराऊं। गांवों में दूं सुविधा सारी, पक्के घर रोशन गलियारी, पक्के घर रोशन गलियारी। मुनिया ने ये मन में ठानी, मुनिया ने ये मन में ठानी। रिम झिम बरसा पानी, रिम झिम बरसा पानी। जय हिंद, नमस्ते। हाँ देखिए, मैं यहाँ निवाड़ी जिला से राम निवास तिवारी आंसू कवि, और इस कवि सम्मेलन में पधारे हुए हमारे सभी परम आदरणीय सभी पदाधिकारी एवं सभी परम आदरणीय सभी साहित्यकारों को मेरा सादर प्रणाम। और चार पंक्तियों के साथ हम सबके बीच में कि रिमझिम जल बरसता है, कि रिमझिम जल बरसता है, मौसम सावन लगता है। कि रिमझिम जल बरसता है, मौसम सावन लगता है। कीड़े कीट पतंगियों का, कीड़े कीट पतंगियों का वातावरण में मेला लगता है। कीड़े कीट पतंगियों का वातावरण में मेला लगता है। कि रिमझिम जल बरसता है, मौसम सावन लगता है। पपीहा नदियाँ तालाब कुआं सूखे, नदियाँ तालाब कुआं सूखे, निहारें आसमान की बूंदों को। नदियाँ तालाब कुआं सूखे, निहारें आसमान की बूंदों को। पपीहा अपनी धुन में रट, पपीहा अपनी धुन में रट, प्यासे प्यासे करता है। पपीहा अपनी धुन में रट, प्यासे प्यासे करता है। तड़प रहे सारे पक्षी, तड़प रहे सारे पक्षी, इधर उधर भटके वो फिरते। तड़प रहे सारे पक्षी, इधर उधर भटके वो फिरते। भर दो ताल तलैया सारे, भर दो ताल तलैया सारे, चेहरा मुरझाया खिल जाता। भर दो ताल तलैया सारे, चेहरा मुरझाया खिल जाता। झमाझम बरस ऋतु आई, झमाझम बरस ऋतु आई, मुरझाया चेहरा खिल जाता। रिमझिम जल बरसता है, मौसम सावन लगता है। कीड़े कीट पतंगियों का वातावरण में मेला लगता है। जय हिंद, जय भारत।